बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। आज मैं आपके साथ बहुत ज़बरदस्त होम रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। जिनके बच्चे बीमार रहते हैं, सीना जाम रहता है, खांसी नज़ला ज़ुकाम रहते हैं, तो उनके लिए मैं आज रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। तो इनकमिंग सर्दियाँ हैं, सर्दियों में ये प्रॉब्लम तो बच्चों को रहती है। ये देखिए, मैंने जस्ट 2 चीज़ें ली हैं। ये ले ली है खसखस और साथ में ही ले ली है गुड़ है। अगर अवेलेबल है आपके पास तो आप गुड़ ले लें, या शक्कर है तो शक्कर ले लें। तो चलें आए हम इसको रोस्ट करते हैं। ये खसखस मैंने पहले ही हल्का सा रोस्ट कर चुकी थी, लेकिन आपको दिखाने के लिए इसको ज़्यादा रोस्ट करके आपको दिखा रही हूँ कि आपको किस तरह रोस्ट करना है। इसको हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे ताकि इसका कलर चेंज हो जाए। ये बहुत ज़बरदस्त सी टिप है फ्रेंड्स, आपने बच्चों के साथ ज़रूर इनको खिलाना है। ये रात को सोने से पहले बच्चों को 1 से 2 चम्मच खिला दें। इंशाल्लाह 1 से 2 दिन में आप देखेंगे कि आपके बच्चों का जो सीना जाम रहता है या खांसी नज़ला ज़ुकाम है, उससे इंशाल्लाह बहुत जल्द आराम आ जाएगा। ये देखिए, इसका कलर चेंज हो चुका है। या हम इसको ठंडा कर लेते हैं। इसको ठंडा करने के बाद मैं इसको अच्छी तरह से पीस लूँगी। ये वैसे भी बारीक होती है, लेकिन इसको थोड़ा सा पीस लें ताकि बच्चे आसानी से खा सकें। ये देखें जनाब, इसको हमने अच्छे से पीस लिया है। आप ग्राइंडर करना चाहें तो ग्राइंडर भी कर सकती हैं। ये देखिए, हमारा पीस लिया है हमने। और ये साथ ही मैंने ले लिया है शक्कर। अगर आपके पास गुड़ अवेलेबल है तो आप गुड़ भी डाल सकती हैं, शक्कर डालना चाहें तो आप शक्कर डाल सकती हैं। मेरे पास शक्कर अवेलेबल था, सो मैं इसके अंदर शक्कर डाल रही हूँ। ये बहुत ज़बरदस्त मीठी मीठी सी डिश है, बच्चों को बहुत पसंद आती है। ये रात को सोने से पहले आप अपने बच्चों को 1 से 2 स्पून दे दें, बहुत शौक़ से इंजॉय करेंगे इसको। इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। और आपको जितनी क्वांटिटी में चाहिए, अगर आप उसी टाइम बनाना चाहें तो उसी टाइम बना के भी बच्चों को खिला सकती हैं, या फिर आप इसको महफूज भी कर सकती हैं। इसको किसी जार में या बोतल में डाल के इसको रख दें। ये 1 से 2 वीक आप इजीली इसको यूज़ कर सकती हैं। डेली रात को जब सोने लगे बच्चे तो उनको खिला दें, इंशाल्लाह ताला आपको खुद फ़र्क महसूस होगा। फ्रेंड्स, ये बहुत ज़बरदस्त सी रेमेडी। इसके साथ मैं आपसे एक और रेमेडी भी इंशाल्लाह शेयर करने वाली हूँ, जो कि आपको बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव और फ़ायदेमंद होने वाली है। तो चलिए आइए हम सेकंड की तरफ चलते हैं, सेकंड रेमेडी की तरफ। ये हमने ले लिया 1 स्पून ऑयल, सरसों का ऑयल ले लिया है। और ये साथ ही मैंने ली है काफूर की गोलियां। ठीक है, काफूर की 1 गोली ले लें और इसको पीस लें। 1 चम्मच मैंने सरसों का ऑयल लिया है और उसकी चौथाई जो चम्मच है मैंने काफूर की गोली को पीस के इस ऑयल में मिक्स कर लें। सरसों के ऑयल में मिक्स करने के बाद आप रोज़ रात को बच्चों को सोने के टाइम पे उसकी छाती पे अच्छी तरह से बच्चे की चेस्ट पे लगा लें, और साथ ही नोज़ पे थोड़ा सा अमाउंट लेके नोज़ पे और छाती पे उसके लगा दें बच्चों। इंशाल्लाह आपको 1 से 2 दिन में ख़ुद फ़र्क महसूस होगा। फ्रेंड्स, इसी रेमेडी के साथ आपसे इजाज़त चाहती हूँ। दुआओं में याद रखिए। अल्लाह ने के बान।